हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं सॉलिड S2 DB मीटर की, जो कि मॉडल नंबर है SF630। अब देखते हैं इसमें क्या क्या मिलता है। हमें मिलता है एक मीटर, ये इसके एग्जिट का बटन और ओके, राइट, लेफ्ट, अप, डाउन। यहाँ पर लगेगा रिसीवर का इनपुट भी लगेगा, जो कि छत पर ये लगेगा। या हम ये इसका लाइट में लगा सकते हैं, ये एडाप्टर लाइट में लगा सकते हैं और अपनी छतरी सेट कर सकते हैं। कोई भी सैटेलाइट हो, इससे आसानी से ट्रैक हो जाती है। और हमें एक मिलता है ये दस बैटरीज का एक सॉकेट मिलता है, जिससे हम जो घड़ी के सेल बोलते हैं वो 10 लगाकर अपनी छतरी को आसानी से सेट कर सकते हैं। अब दोस्तों, आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अब मैं कोई भी सैटेलाइट ट्रैक कर सकता हूँ। मेरे पास ये था नहीं, मैंने लाया और ये मुझे मिला मात्र 2000 रुपये में। बढ़िया, सॉलिड। शुक्रिया दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर बिल्कुल ना भूलिए।